चंपू कार चलाने में काफी ज्यादा मजा आता है, लेकिन उसको ट्रक चलाने जरा सा भी नहीं आता है। एक दिन कमरे के अंदर सो रहा होता है और उसको मन में ख्याल आता है क्यों ना आज हम ट्रक चलाना सीखा जाए। तभी गाड़ी लेकर चला जाए बहुत बड़ा कंपनी में जहाँ ट्रक सिखाया जाता है और मैनेजर के पास आते मैनेजर शौक हो जाता है और उसको ग्राउंड के अंदर ले जाता है जहाँ पे काफी ज्यादा तीन गाड़ी खड़ी होती है। लेकिन तीनों कार में से कोई एक कार चूज कर सकता है चंपू। तो अगर आप इसका आंसर जानते हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइएगा। आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। अगर आप ए नंबर कार को देखेंगे तो उसका टायर पंचर है और तीसरे नंबर वाले को देखें तो काफी ज्यादा पुरानी है, तो इसलिए चंपू 2 नंबर वाले ही ट्रक चूज कर सकता है।